Yes, come on, come on, come on. You have to do it 100, 100, 100 box. क्या कर रहा है? कपड़ा धो रहा है क्या? भाई हाँ जी, गुड मॉर्निंग यूट्यूब, नमस्ते, सत श्री अकाल, की हाल चाल। मैं हूँ पाल सिंह, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज का वीडियो होने वाला है कुछ खास, क्योंकि हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग ऑफ बॉक्सिंग बैग एंड उसको करेंगे फिल। तो आपको दिखाएंगे किस तरह से फिल होता है, तो बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए आप। तो पूरा स्लिप हो रहा है भाई, संभाल, स्लिपरी है एकदम। तो अब हम लोग जा रहे हैं बीच पे रेती भरने के लिए। संभाल, दरवाजा टूटने है। अच्छा हाँ, मिट्टी जम गई होगी। ये लफड़ा, ये गिल्ली मिट्टी रहेगी अभी। ये 20 किलो थोड़ी होएगा। वही बोल रहा हूँ, आप तो जाते रीवर्किंग करके, नहीं तो और कुछ। हाँ वैसा करते हैं, और क्या करेंगे। वही तो बोल रहा हूँ, पहले एक बार डाल के देखते हैं कितना कुछ कम पड़ रहा होगा। हाँ। फिर वापस आएंगे। इधर अपनी बाजू में ही तो है। लॉक कर लिया ना। आज का दिन तो मेरे को लगता है इसको बनाने में ही लग जाएगा। होल माय फ्रेंड प्रशांत अनबॉक्स कर रहा है। ऑरियन कितने की मंगाई है? अनफिल्ड मिल जाती है 700-800 की। हाँ। फील्ड वाली जो आती है भर के, जो हम लोग अभी जो जफा कर रहे हैं, हाँ, फील्ड वाली आती है, नहीं तो 1500-1400। अच्छा, फिल करके भी आती है। बैट लेके आएगा तो भी चलेगा, लेकिन इसको थोड़ा ऐसे करके पहले नीचे नीचे का हम भर देते हैं ना, फिर इसको ऊपर ऊपर करते जाएंगे। पहले क्या है, वो डालनी है ना अपने को, रेती नहीं, पहला कपड़ा। अच्छा, पहले थोड़ा डबल करके डाल। बस हो गया, बस हो गया। इसके बीच में रखना रेती को, एक छोटी थैली।
नहीं नहीं, पहले ये डालना पड़ेगा। नहीं, और एक रख देता हूँ। सबसे पहले नीचे कपड़ा, 2 कपड़े रख देते मोटा, गाड़ी मारो अच्छा रहेगा। अरे एक ही बात है ना, बिठा देना, क्या फ़र्क पड़ता है। इसके साइड साइड में हम लोग कपड़ा भर देंगे। यहाँ थोड़ी कम वाली थैली डाल, बीच में रहेगी और साइड में कपड़ा डाल देंगे। डाल डाल, गांठ मार, चल कुछ नहीं, बस परफेक्ट। कपड़े तो मेरे ख्याल से मैं तेरे को बोला था शायद और लगेंगे। और एक डाल दो। डाल। ये शर्ट है अभी, थोड़ा बटन को काटने पड़ेगा। कैची गाड़ी में। हाँ लगेगा ना, और कपड़ा लगेगा। हाँ ठीक है। भर, एक गोनी भर दे मेरे ख्याल से ना, अपना एक थैली डाल दे। कभी नहीं समझ में आया तो वापस से खोल के निकाल लेंगे। चल चल देखते हैं, अभी टेंशन मत ले। नीचे से उठा, कंधे पे ले ले अपने, खड़ा कर देना बाइक के ऊपर ही। अरे तुम मैं चढ़ता हूँ ना बाइक पे। चढ़ जा, तुम्हें पकड़ के रखा। मुझे देख खाली। क्या कर रहा है? एक्रोबैट कर रहा है गाड़ी से हमें। ये मतलब 40 किलो का हो गए, 20 किलो बोल रहा था। मैं क्या बोल रहा हूँ, 1 2 3। हाँ चल, हो गया छोड़ो। आज अच्छा काम हो रहा है। दबा दिया तुमने। मस्त बना है, नीचे से ज्यादा मस्त सही बना। हाँ, बिगिनर कैसा रहता है ना, थोड़ा सॉफ्ट रहता है, लेकिन ठीक है, नॉट बैड। लात तेरी टांग जाएगी। हाँ चलो फाइनली लग तो चुका है, डन डन, अच्छा काम हो गया। एंड लुकिंग गुड। सही है, नीचे से भी एकदम टाइट हो गया। और आप लोग भी लीजिए बॉक्स
और बॉक्सिंग की प्रैक्टिस चालू करिए, फिट हो जाइए। जैसे कि प्रशांत हो रहा है, घुमाने के टाइम पे उल्टा कर दिया गया। यस, कम ऑन कम ऑन कम ऑन, यू हैव टू डू इट 100 100 100 बॉक्स। क्या कर रहा है, कपड़ा धो रहा है क्या? तो फाइनली अपना रेडी हो चुका है बॉक्सिंग बैग। फर्स्ट स्टेप हो चुका है, हाँ मंजिल की तरफ हम लोग चल निकले। हाँ, और अपने को पहला स्टेप अपना हो चुका है। फर्स्ट स्टेप हो यहाँ गया। से खोल रहा तो नहीं है ना? नहीं। फर्स्ट फ्लोर हाईवे पे आ गए थे, अभी अपने को गाड़ी भगानी है बस। गाड़ी भगानी, स्लो स्लो करके भगाएंगे। फर्स्ट गियर डाल के फिफ्थ गियर तो ही नहीं डाल सकता है। यस यस, डन। बराबर है बाकी, हाइट वाइज बराबर है ना? हाइट वाइज बराबर है। हार्ड बॉल। तो मेरे को उसका डायलॉग याद आ गया, कादर खान की पिक्चर थी ना, सर मार के खड्डा कर देता हूँ। अब ये 2.5 किलो का आते हैं। 2.5 किलो का बनाना पड़ेगा, बनाना बनना पड़ेगा। Thanks for watching this video. If you like this video, press the like button. Also subscribe to my channel. Prashant bhai, यो yo. भाई